नरेंद्र मोदी जी स्वागतम, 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 नरेंद्र मोदी जी स्वागतम। जार प्रतीक्षाय आमरा सकाल थेके आमरा एखाने प्रतीक्षा करछिलाम, तिनी आमादेर मध्ये उपस्थित होयेछेन। तिनार नेतृत्वते এই দক্ষিণ চব্বিশ পরগনা উদ্ধার হবে, আমরা পশ্চিমবঙ্গতে গণতন্ত্রকে ফিরিয়ে আনব। যিনি শিখিয়েছেন লড়াই করো, যিনি দেখিয়েছেন লড়াই কিভাবে করা যায়, যিনি দেখিয়েছেন অন্তিম ব্যক্তির চোখের জল কিভাবে মুছে দেওয়া যায়, উনি আমাদের মধ্যে উপস্থিত হয়েছেন। আমি সব থেকে প্রথমে আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন নিত্যানন্দ রায় जी महाशय केंद्रीय मंत्री, उना के आह्वान आमरा करछि उत्तरीय दिए बरण करे निबेन आमादेर प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के दादा। तो अरे বন্ধুগণ, আমাদের মধ্যে উপস্থিত রয়েছেন পশ্চিমবঙ্গ ভারতীয় জনতা পার্টির সহসভাপতি রাজকমল পাঠক মহাশয়। রাজকমলদার বক্তব্য শোনার জন্য আমরা বিভিন্ন জায়গা আনাজে কানাজে দেখেছি মানুষকে এগিয়ে আসতে। বাংলার একটা কণ্ঠস্বর যিনি এই গুন্ডা সরকারের বিরুদ্ধে বারংবার লড়াই দিয়েছেন, আহ্বান জানাই আজকে বক্তব্য রাখার জন্য। আমাদের স্বাগতম বক্তব্য রাখবেন আমাদের প্রিয় নেতা মাননীয় রাজকমল পাঠক মহাশয়। পশ্চিমবাংলার এই জয়নগরের মাটিতে আমি যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই মোদীজিকে স্বাগতম জানাই। রক্তে লাল করে দিয়েছে পশ্চিমবাংলা, 140টা বিজেপি কর্মীর প্রাণ নিয়ে নিয়েছে। সারা ভারতবর্ষে ইলেকশন হয়, কোথাও এত রক্ত ঝরে না, রক্ত ঝরে শুধু পশ্চিমবাংলার বুকে। তাই আপনাদের ভাবতে হবে যে দিদিপুলের ঘাস শীর্ণ কেন। এখানে মা বোনেরা বসে আছেন, আমি মা বোনেদের জিজ্ঞেস করি যে আপনারা কি ঘাস ফুল দিয়ে পুজো করেন না, মালা গাঁথেন, কোনোটাই করেন না, তাহলে দিদির ঘাসফুল চিহ্ন কেন? কারণ দিদি ভাই ভাবে পশ্চিমবাংলার মানুষ সব গরু ছাগল, আমি ঘাস খাইয়ে রেখে দেব আর আমার যা খুশি তাই করে দেব। কিন্তু পশ্চিমবাংলার মানুষ আপনাকে বুঝে গেছে, তাই 2 তারিখে যখন ব্যালট বক্স খুলবে তখন দেখবেন চারদিকে পদ্মই পদ্ম, পশ্চিমবাংলাটাকে পাক করে দিয়ে গেছে। আর এই পাকের মধ্যে পদ্ম ফুটবে কি? পদ্ম ফুল, যার গায়ে পাক লেগে থাকে না। আজকে আপনারা সবাই এখানে বসে আছেন নরেন্দ্র ভাই মোদীজির বক্তব্য শোনার জন্য, আমার নয়, তাই আমি আর বেশি বলবো না, আমি একটা দুটো কথা বলে আমার বক্তব্য শেষ করব। আজকে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি বলেছেন যে 2022 সালের মধ্যে ভারতবর্ষে এমন কোনো মানুষ থাকবে না যার মাথার উপর বাড়ির চাল থাকবে না। যোজনাটার নাম কি? প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনা। কিন্তু যেই বাংলায় ঢুকলো ওটার নাম বদলে হয়ে গেল বাংলা আবাস যোজনা, আর ওটা বিজেপির কাউকে দেবে না, তৃণমূল নিজের লোকেদের দিয়ে বলবে 20,000 টাকা চাঁদা দেবে বলে পকেটে পুরে নেবে। আজকে বার্ধক্য ভাতা, বিধবা ভাতা, প্রসূতি ভাতা আসছে কোথা থেকে? দিল্লি থেকে। আর দিদি ভাই দিয়েই বলছে সব আমি দিলাম, নীল সাদা সাইকেল দিচ্ছে, পয়সাটা আসছে কোত্থেকে? মানব সম্পদ উন্নয়ন মন্ত্রক থেকে আসছে, কিন্তু দিদি ভাই ওটার অর্ডার প্লেস করছে।
আমি শুনেছি ওটা নাকি ওই ভাইপোর শ্বশুর আর শালার কোম্পানিকে দেয়া হয়, তাই আস্তে আস্তে সাইকেলের ওজনটা 3 কেজি কমে যায়। ওটা পাওয়ার পরে আগে সাইকেলের দোকানে নিয়ে গিয়ে না সারালে ওটা চড়া যায় না। আজকে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই মোদী বলেছেন যে উন্মুক্ত জায়গায় শৌচকর্ম করতে গেলে মানুষ অসুস্থ হয়ে পড়ে। আপনারা তাই বলেছেন প্রত্যেকের ঘরেতে শৌচাগার করে দিতে। আপনারা অমিতাভ বচ্চনকে দেখেছেন টিভির পর্দায়, উনি অ্যাডভার্টাইজমেন্ট করে যারা উন্মুক্ত জায়গায় শৌচকর্ম করতে যায় তাদের ধরে ধরে এনে শৌচাগারে পুড়ে দেন। কি সুন্দর শৌচাগার! কারণ শুটিংটা হয়েছিল কোথায়? বিজেপি শাসিত রাজ্যে। আর এখানে কি হচ্ছে, কোনো রকমের 3 দিকে 3 ইঞ্চি পাঁচিল দিয়ে একটা ভাঙা টিনের দরজা লাগিয়ে এত ছোট শৌচাগার বানিয়ে দিচ্ছে যে আমার মতো মোটা লোক ঢুকতেও পারবে না বেরোতেও পারবে না। যেখানে শৌচাগার করছে সেখানে জলের কানেকশন নেই, তাই কম্বটা করার পর কি দিয়ে পরিষ্কার করবে, ঘাস ফুল দিয়ে নাকি? আমি আজকে আর কথা বলবো না, কারণ মোদিজিকে বসিয়ে রেখে কথা বলার আমার শোভা পায় না, তাই আজকে এখানেই শেষ করছি। জয় হিন্দ, বন্দে মাতরম। সুনীপ দাস, দুর্গা মায়ের প্রতি ছবি আমাদের প্রিয় প্রধানমন্ত্রী মাননীয় নরেন্দ্র মোদীকে দিলেন, আর তার সঙ্গে এই আমাদের যে পঞ্চায়েতের পক্ষ থেকে আমাদের যিনি প্রার্থী তিনি দিলেন রবীন সর্দার, উনি দিচ্ছেন নিজের স্মারকলিপি, নমস্কার করলেন, সবাই আশীর্বাদ দিন, এগিয়ে চলুন, এগিয়ে যাই আমরা, এগিয়ে যাবে ভারত, এগিয়ে যাবে বাংলা, এই বাংলাকে উদ্ধার করার জন্যে আপনারা আসুন বন্ধুরা, আমরা একত্রিতভাবে আমাদের প্রধানমন্ত্রীকে নয়নের মণি প্রতীক্ষা করছিলাম, তার বক্তব্য শুনব। নরেন্দ্র মোদী জিন্দাবাদ। ভারত মাতা কি, ভারত মাতা কি, নমস্কার। মা ধন্বন্তরী কালী আর সুন্দরবনের রক্ষাকারী মা বোন দুর্গাকে কোটি কোটি প্রণাম জানাই। গঙ্গা সাগর কি মহিমা কনৈলাল ভট্টাচার্য জি জেসে ক্রান্তি বীর কা তপ, ভূমিপুত্র প্রতাপদিত্য জেসে সপুতো কা শৌর্য, इस मिट्टी का कण कण प्रेरित करने वाला है, हर पीढ़ी को प्रेरित करने वाला है। मैं देख रहा हूं आशोल परिवर्तन, आशोल परिवर्तन की लहर को तेज करने का काम भी इसी क्षेत्र से होने वाला है। पहले चरण में बंगाल में हुए शांतिपूर्ण और रिकॉर्ड ब्रेक मतदान में लोगों ने बीजेपी को भारी समर्थन दिया है। कुछ हफ्ते पहले तक बंगाल के लोग कह रहे थे कि बीजेपी इस बार 200 सीटें पार कर जाएगी, लेकिन पहले चरण में
जिस तरह का दमदार शुरुआत बीजेपी ने की है, ये साफ है कि जनता की आवाज को ईश्वर का भी आशीर्वाद मिल गया है। बंगाल में बीजेपी की जीत का आंकड़ा 200 के भी पार जाएगा। आज दूसरे चरण में भी लोग भारी संख्या में पोलिंग बूथ पर पहुंच रहे हैं। हर तरफ बीजेपी ही बीजेपी है, बीजेपी की लहर है। भाइयों और बहनों, आज यहां आपके बीच किसी भी चर्चा से पहले मैं बंगाल की बेटी शोभा मजुमदार जी को आदरपूर्वक श्रद्धांजलि देना चाहता हूं। शोभा जी बंगाल की उन अनगिनत माताओं, उन अनगिनत बहनों का चेहरा थी जिन पर तृणमूल के लोगों ने अत्याचार किया। शोभा जी का वो चेहरा मेरी आंखों से उतरता नहीं है और मुझे बहुत कष्ट होता है जब मैं ऐसे अपराध, ऐसे अत्याचार के बाद दीदी को ये कहता देखता हूं, कुल कुल, धमकी और गालियां देने वाली दीदी अब कह रही है कुल कुल। दीदी, ओ दीदी, दीदी तृणमूल कुल नहीं, बंगाल के लोगों के लिए शूल है, शूल। बंगाल को असहनीय पीड़ा देने वाला शूल है तृणमूल। बंगाल को रक्त रंजित करने वाला शूल है तृणमूल। बंगाल के साथ अन्याय करने वाला शूल है तृणमूल। दीदी, ओ दीदी, आपना के बांग्लार भाई बोने देर होतार हिसेब दीते होबे, अपना देर के माए देर छेलेर होतार हिसेब दीते ही होबे। रोकतेर खेला चलबे ना। मैं कहूंगा आप भी मेरे साथ बोलिए, चलबे ना, रोकतेर खेला, ओताचारेर खेला चलबे ना, ओताचारेर खेला चलबे ना, भ्रष्टाचारेर खेला चलबे ना, होताचारेर खेला चलबे ना। भाइयों और बहनों, बीते कुछ समय में दीदी के फैसले बंगाल की राजनीति का सबसे बड़ा ओपिनियन पोल भी बन गया है और एग्जिट पोल भी बन गया है। दीदी का हर एक्शन देख लीजिए, सब कुछ स्पष्ट नजर आता है। शुरुआती रुख पता चला तो दीदी भवानीपुर सीट छोड़कर नंदीग्राम पहुंच गई।
नंदीग्राम जाकर लगा और उन्हें लगा कि यहां आकर गलती कर दी है और अब तक का जो पोलिंग का मूड है, जो काम पूरा बंगाल करना चाहता था वो आज नंदीग्राम पहले ही कर रहा है। गुस्से में वो नंदीग्राम के लोगों के अपमान पर उतर आई। पहले चरण की वोटिंग होने के बाद उनकी बौखलाहट और बढ़ गई है। कल ही दीदी ने देश के कई नेताओं को संदेश भेजकर मदद की अपील की है। जो लोग दीदी की नजर में बाहरी है, टूरिस्ट है, जिन्हें वो कभी मिलने तक का समय नहीं देती थी, अब उनसे समर्थन मांग रही है। साथियों, आप सोचिए, 10 साल मुख्यमंत्री रहते अगर बंगाल की सेवा की होती तो दीदी ये करना पड़ता क्या? क्या 3 दिन एक ही क्षेत्र में गुजारने के लिए मजबूर होना पड़ता क्या? ईवीएम को गाली वो पहले ही दे चुकी है, चुनाव आयोग को कटघरे में वो पहले ही खड़ा कर चुकी है। दीदी, ओ दीदी, आपका व्यवहार, आपके शब्द, आपकी बौखलाहट बंगाल के लोगों में चर्चा का विषय बने हुए हैं। आपने बंगाल के साथ विश्वासघात किया, अब आप बंगाल के विनम्र और समृद्ध भाषा, संस्कार, यहां की मान मर्यादाओं का भी अपमान कर रही है। साथियों, ममता दीदी को जय श्री राम के आह्वान से दिक्कत है, ये पूरा बंगाल पहले से जानता है। ममता दीदी को दुर्गा जी की प्रतिमा के विसर्जन से दिक्कत रही है, ये भी पूरा बंगाल पहले से जानता है। लेकिन अब दीदी को तिलक से दिक्कत है, अब दीदी को भगवा वस्त्र से दिक्कत है, और तो और अब दीदी के लोग चोटी रखने वालों को राक्षस कहने लगे हैं। ममता दीदी, आपको वोट के लिए किसी को खुश करना है तो ये आपका अधिकार है, आप जरूर करिए। आपको मुझे गाली देनी है, जरूर देते रहिए, लेकिन पश्चिम बंगाल के लोगों की आस्था को, रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद, चैतन्य महाप्रभु की पहचान को मैं गाली नहीं देने दूंगा। भाई और बहनों, दीदी जिस तरह यूपी और बिहार के लोगों के खिलाफ दुश्मनी की भाषा बोल रही है, वो उनकी राजनीतिक समझ पर सवाल पैदा कर रहा है। दीदी, आप ये भूल रही है कि आपने सीएम के नाते संविधान की शपथ ली हुई है। भारत का संविधान आपको इसकी इजाजत नहीं देता कि आप दूसरे राज्यों के लोगों का इस तरह अपमान करें। मैं फिर कहूंगा, आपको मेरी जितनी बेइज्जती करनी हो उतनी बेइज्जती करिए। स्क्रू ढीला हो गया जैसी बातें,
एक से एक भद्दी गालियां आपने मुझे दी है, लेकिन दीदी मेरा आग्रह आपसे यही है कि देश का संविधान का अपमान मत करिए। बाबा साहब अंबेडकर की भावना का अपमान मत करिए। वाकई साथियों, मैं हैरान हूं कि दीदी को क्या हो गया है। कुछ दिनों पहले मैं बांग्लादेश गया था, वहां मैंने 51 शक्तिपीठों में से एक जसोरेश्वरी काली माता मंदिर के दर्शन किए, पूजा अर्चना की, लेकिन दीदी को इस पर घोर आपत्ति है। मैंने ओराकांदी में हरिचरण ठाकुर, गुरुचरण ठाकुर जी की पुण्य भूमि में जाकर पूरे देश के लिए आशीर्वाद मांगा। ये देखकर भी दीदी का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। आप बताइए साथियों, मां काली के मंदिर में जाना गलत है क्या? गलत है क्या? ये मेरी सारी माताएं बहनें कह रही है नहीं, गलत नहीं है। हरिचंद ठाकुर जी को प्रणाम करना गलत है क्या? दीदी, ओ दीदी, दीदी आप हमको जानती नहीं हो। दीदी हम सीजनल श्रद्धा वाले लोग नहीं है। हम अपनी आस्था, अपनी परंपरा पर हमेशा गर्व करने वाले लोग हैं। भाइयों और बहनों, दीदी की समस्या क्या है वो ये पूरा क्षेत्र जानता है, ये सुंदरबन का इलाका जानता है। घुसपैठियों को खुश करने के लिए दीदी बंगाल के लोगों को भूल गई। यहां उन्नयन के नाम पर उन्होंने 10 साल में क्या किया, इसका कोई ठोस जवाब दीदी के पास नहीं है। तेज पानी से बचाने के लिए डैम की क्या हालत है, ये आप लोग अच्छी तरह जानते हैं। अम्फान साइक्लोन के समय आप लोगों की मदद करने के बजाय इन लोगों ने आपको ही लूट लिया। उस समय केंद्र सरकार ने जो सैकड़ों करोड़ रुपए भेजे थे वो राहत पीड़ितों के बजाय टीएमसी के दफ्तरों में पहुंच गए। इसी लूट का दूसरा नाम है खेला होबे। दीदी जो ने बांग्ला खेलार माठ छिलो, खेलार माठ आछे और खेलार माठी थापके, बीजेपीर जोने बांग्ला उन्नयनेर माठ होए उठबे, बीजेपीर जोने बांग्ला शिक्षार माठ होए उठबे, बीजेपीर जोने बांग्ला शिल्पेर माठ होए उठबे। भाइयों बहनों, दीदी की सरकार ने सुंदरबन जैसे पर्यटन समृद्ध क्षेत्र को, यहां के द्वीपों को, यहां के तटों का विकास नहीं किया। सोनार बांग्ला के लक्ष्य के साथ बीजेपी की डबल इंजन सरकार यहां कनेक्टिविटी को प्राथमिकता देगी। गंगा सागर की महिमा को,
गंगा सागर मेले की भव्यता और दिव्यता को बंगाल की भाजपा सरकार नई ऊंचाई पर ले जाएगी। साथियों, तृणमूल की तोलाबाजी ने गरीब, मध्यम वर्ग, उद्यमी सभी का जीना दुश्वार किया हुआ है। घर बनता है तो उसमें कटमनी, बच्चों के एडमिशन, जॉब की एप्लीकेशन, उसमें भी कटमनी, होम लोन हो, एजुकेशन लोन हो, अस्पताल में एडमिशन हो, हर जगह कटमनी कटमनी कटमनी। गरीबों, दलितों, पिछड़ों को इस स्थिति ने सबसे ज्यादा परेशान किया है। कोरोना काल में भाजपा सरकार ने दिल्ली से मुफ्त चावल भेजा तो उसमें भी कटमनी, गरीब की थाली में भी कटमनी। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत पूरे देश में करोड़ों घर बने, बंगाल में केंद्र सरकार ने 30 लाख से ज्यादा घर गरीबों के लिए स्वीकृत किए हैं, लेकिन कटमनी के कारण यहां अनेक गरीबों के घर अधूरे पड़े हैं। हर घर जल इस मिशन के लिए भी केंद्र की बीजेपी सरकार ने सैकड़ों करोड़ रुपए भेजे, लेकिन तृणमूल सरकार ने उसका पूरा उपयोग भी नहीं किया। इन सारी स्थितियों को बदलने का काम बंगाल की बीजेपी सरकार करेगी। साथियों, टीएमसी सरकार की नीतियों का बहुत बड़ा नुकसान हमारे किसान भाई बहनों ने उठाया है। दीदी की मनमानी की वजह से बंगाल के लाखों किसान पीएम किसान सम्मान निधि के लाभ से वंचित है। साथियों, किसान सम्मान योजना के तहत पूरे देश में 10 करोड़ से ज्यादा किसानों के बैंक खातों में 1.25 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा जमा कराए जा चुके हैं। 1.25 लाख करोड़, 10 करोड़ किसानों के खाते में, कोई कटमनी नहीं, सीधा सीधा। बीते 3 वर्षों में देश भर के किसानों के बैंक खातों में सीधे पैसे ट्रांसफर हुए हैं, लेकिन दीदी ने बंगाल के किसानों से न जाने किस बात की दुश्मनी निभाई है। उन्होंने बंगाल के एक भी किसान को इस योजना से जुड़ने ही नहीं दिया। केंद्र सरकार कहती रही, किसानों के नाम मांगती रही, उनके बैंक के अकाउंट मांगती रही, लेकिन दीदी ने यहां के किसानों की परवाह नहीं की। ऐसे जैसे किसानों को सजा करने का मन बना लिया था, अब मैं जब आज बंगाल की धरती पर खड़ा हूं, बंगाल की पवित्र धरती पर खड़ा हूं, बंगाल के वीरों की धरती पर खड़ा हूं, तब मैं आज बंगाल के मेरे किसान भाइयों बहनों को भरोसा देना चाहता हूं। मेरे किसान भाइयों बहनों, आप सुन लीजिए मेरी बात को, और 2 मई के बाद मेरे से हिसाब मांगना, मैं हिसाब देने के लिए आऊंगा। जैसे ही 2 मई को बंगाल में बीजेपी की सरकार बनेगी, तुरंत ही पीएम किसान योजना का लाभ
आप तक पहुंचाने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। बंगाल के एक एक किसान के बैंक खाते में, प्रत्येक किसान के बैंक खाते में 18,000 रुपया सीधा उसके खाते में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। पिछले 3 साल की पूरी राशि हर किसान के बैंक खाते में सीधी भेजी जाएगी। आज दीदी आपके इस अधिकार के सामने दीवार बन के खड़ी है, लेकिन ये दीवार हटते ही आपके बैंक खाते में सीधे ये पैसा भेजा जाएगा। आपके अधिकार का एक एक टका आपको सीधे ट्रांसफर किया जाएगा। पीएम किसान सम्मान योजना बंगाल में डबल इंजन के डबल बेनिफिट के साथ लागू होगी। साथियों, दीदी की सरकार ने यहां के हमारे मछुआरे भाई बहनों को भी सिर्फ तोलाबाजी दी है, दीदी की सरकार ने मत्स्यजीवियों के लिए बनाए गए प्रकल्प मत्स्य संपदा योजना को रोका। डबल इंजन सरकार इस योजना को यहां तेजी से लागू करेगी ताकि मछली का व्यापार कारोबार आसान हो। बंगाल की बीजेपी सरकार मछुआरों के बैंक खाते में भी सीधी मदद देगी। भाइयों बहनों, दीदी की सरकार ने इस क्षेत्र में ईज ऑफ क्राइम को बढ़ावा दिया। डबल इंजन सरकार यहां ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ाएगा। सी फूड की प्रोसेसिंग से जुड़े उद्योगों, जयनगर की मोवा मिठाई, सुंदरबन के ऑर्गेनिक शहद, ऐसे हर उत्पादों को यहां प्रोत्साहित किया जाएगा। भाइयों और बहनों, आशोल परिवर्तन की शुरुआत अब बस एक महीना दूर है। अब आपके संकट एक महीने से ज्यादा नहीं है। मुझे पता है कि यहां कुछ लोग अभी भी जनता के लोकतांत्रिक अधिकार में रोड़े अटकाने में जुटे हैं। मेरा उन सभी से कहना है कि संविधान का, कानून का सम्मान करें, कानून का मान रखें। अपने कर्तव्य से पीछे हटने वालों के खिलाफ बंगाल की बीजेपी सरकार कड़ी से कड़ी कार्रवाई करेगी। भाई बहनों, रवि ठाकुर ठिकी मोच है। आशीर्वाद देने के लिए आए हैं
ये मेरे जीवन में एक बहुत बड़ा शक्ति का संचार कर रहा है। मैं माता और बहनों को विशेष प्रणाम करता हूं कि आप इतना समय निकाल कर मुझे आशीर्वाद देने आए हैं। आप सब माता और बहनों को मैं फिर से एक बार विशेष रूप से प्रणाम करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।